दोस्तों इस खाने में पता नहीं क्या चीज मिली है जिसे खाने से लड़का बेहोश हो जाता है। इसको देख इन सभी लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये लोग बिना खाए खाने को प्लेट के अंदर रख देते और ये लोग उसी खाने को वहीं पर छोड़कर 9-11 हो जाते। लेकिन यह पतला आदमी इस खाने को छोड़कर नहीं जाना चाहता है और यह कभी प्लेट को सूंघता है तो कभी लड़का के हाथ वाले खाने को सूंघता है। इसके बाद यह पतला आदमी इस खाने को प्लास्टिक के अंदर रख देता है और बौने आदमी के पास फेंक देता है। इसको देख नाटक कर रहा बौना आदमी मन ही मन मुस्कुरा रहा होता है। लेकिन यह पतला आदमी दीवार के पीछे छुप कर खाना खाने लगता है। लेकिन आखिर इस बौने आदमी के पास वाले थैले में क्या है जानकर आपके होश उड़ने वाले हैं। इससे पहले आप भी अपने माँ से प्यार करते हैं तो एक लाइक एंड चैनल सब्सक्राइब जरूर। दोस्तों मन ही मन आ रहा है बौने जैसे ही थैले को खोलता है तो इसके अंदर ढेर सारे रेत भरी होती है। इसे देख रोने लगता है।